एक मजेदार वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट्स बहुत जरूरी है, आप लोग खुद देख लो। दो साइट्स जिससे आप लोग फ्री में साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हो, बट थर्ड वाला मेरा फेवरेट है। फर्स्ट वेबसाइट पिक्साबे, देन साउंड इफेक्ट्स। यहाँ पे आप लोग कोई भी साउंड इफेक्ट सर्च कर सकते हो, लाइक मैं सर्च करता हूँ स्लैप, पंच एंड इजिली ऐसे डाउनलोड। सेकंड साइट है मिक्सकिट, सेम आप लोग यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो अपना पर्टिकुलर कोई भी साउंड। एंड एक बोनस, यूट्यूब पे जाके सर्च करो फ्री साउंड इफेक्ट, आप लोगों को बहुत सारे साउंड इफेक्ट कलेक्शंस के जिप फाइल मिल जाएंगे जिसको इजिली आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो अब आप लोग भी जाके डाउनलोड कर लो, बट उससे पहले मुझे फॉलो कर लेना।